अभी कुछ दिन पहले नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे एक जबरदस्त भगदड़ मची और जिसमें कितने लोगों ने अपनी जान गंवाई और कितने लोग घायल हो गए। हालांकि यह पहली बार नहीं हो रहा है। प्रत्येक वर्ष लगभग किसी न किसी खास मौके पे, पर्व त्योहार के समय में और खास करके जब छठ पूजा का समय होता है, जिसमें बहुत सारे लोग यहाँ से बिहार को जाते हैं, उस समय भी भगदड़ मचती है। उस समय भी भीड़ भाड़ जरूरत से ज्यादा होती है। ऐसे में एक दो लोगों की जान तो प्रत्येक वर्ष लगभग जाती ही है। लेकिन इस बार का जो भगदड़ था वो कुछ ज्यादा ही था और जिसमें काफी लोगों की जान चली गई। इसके बाद भगदड़ क्यों हुआ, इसके लिए जांच कमेटी बैठी और वो अभी जांच कर रही है। लेकिन जो प्रिलिमिनरी जांच हुई और जो प्रीमा फेसाई देखने में ऐसा लगा, लोगों से जो फीडबैक मिला है, उसके हिसाब से यह जो भगदड़ मची उसके पीछे दो कारण था। एक कारण ये था कि जनरल टिकट को जरूरत से ज्यादा काट दिया गया था और दूसरा ये कि अचानक से ट्रेन के प्लेटफॉर्म को बदलने की सूचना दी गई थी। ये दो कारण निकलकर अभी प्रीमा फेसाई आ रहे हैं और जिसके कारण रेल मंत्रालय ने इस भगदड़ से बचने के लिए क्या क्या उपाय हो सकते हैं उसके बारे में लोगों से सुझाव भी मांगा है। बहुत सारे सुझाव आए हैं, जिसमें से एक सुझाव जो सबसे महत्वपूर्ण लगा और वो शायद रेलवे अब उसे लागू कर दे, वो ये था कि जनरल टिकट में भी अब ट्रेन का नंबर और नाम लिखा जाएगा। जब जनरल टिकट में ट्रेन का नाम और नंबर लिखा जाएगा, इससे क्या क्या फायदे होंगे और क्या क्या नुकसान होगा, इससे कैसे हम भगदड़ से बच सकते हैं, इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। जब जनरल टिकट में ट्रेन का नाम और नंबर होगा तो जनरल टिकट एक लिमिट संख्या में काटी जाएगी, क्योंकि रेल मैनेजमेंट को यह पता है कि इस ट्रेन में यदि 4 बॉगी है, यदि 4 कंपार्टमेंट जनरल हैं, तो उसके हिसाब से 400 या 500 ही टिकट काटे जाएंगे। उससे अधिक टिकट पे, उतने टिकट पे सीलिंग लगा दी जाएगी। उसके बाद टिकट नहीं काटे जाएंगे, क्योंकि उससे अधिक यात्री को ले जाने की उस ट्रेन में कोई व्यवस्था नहीं है। दूसरा ये कि यदि जनरल टिकट में भी ट्रेन का नंबर, ट्रेन का नाम और तिथि दिया हुआ रहेगा, तो जनरल टिकट भी एडवांस में काट लिया जाएगा। यदि मुझे यात्रा करना है 2 दिन बाद, तो मैं 2 दिन पहले भी टिकट कटवा पाऊंगा, जिससे कि टिकट काउंटर पे भीड़ भाड़ नहीं हो और कोई भी यात्री एडवांस टिकट बुक करा के समय पर वो स्टेशन जा सकता है। तीसरा जो फायदा ये होगा कि यदि मुझे पता है कि मुझे किस ट्रेन से जाना है और उसका टाइमिंग क्या है, तो मैं रेलवे स्टेशन पे समय से आधा घंटा ही पहले पहुंचूंगा, जिससे कि प्लेटफॉर्म पे अननेसेसरी जो भीड़ हो जाती है उससे बचा जा सकता है। क्योंकि अभी तक जनरल टिकट में ना तो ट्रेन का नंबर होता है और ना ही ट्रेन का नाम होता है। ऐसे में यात्री किसी भी समय रेलवे स्टेशन पे पहुंच जाते हैं और टिकट कटाते हैं और किसी ट्रेन से वो यात्रा करने के लिए स्वतंत्र होते हैं और इस कारण से भगदड़ मचना स्वाभाविक होता है। जब किसी ट्रेन का जनरल टिकट लिमिट में कटेगा तो कंपार्टमेंट में घुसने की जो होड़ होती है, भागदौड़ होती है, वो भी कम रहेगी, क्योंकि पैसेंजर को पता है कि मुझे इस ट्रेन से जाना है और कंपार्टमेंट में लगभग उसी हिसाब से टिकट कटा हुआ है जिस हिसाब से वहाँ उसमें जाने की व्यवस्था है। इसलिए ट्रेन में घुसने की इतनी होड़ और इतनी जल्दबाजी नहीं होगी और इन कारण से भी भगदड़ से बचा जा सकता है। जब आपके टिकट में ट्रेन का नंबर और नाम लिखा हुआ है तो प्लेटफॉर्म बदलने की संभावना कम से कम होगी या नहीं होगी, क्योंकि यह निश्चित है कि आपको इसी ट्रेन से जाना है, तो दूसरे प्लेटफॉर्म पे कौन सा ट्रेन आ रहा है उससे आपको कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आपने इसी ट्रेन से जाना है जिस ट्रेन का आपने टिकट लिया है। तो ये थे कुछ बड़े फायदे जिससे कि भगदड़ से बचने की पूरी संभावना है। लेकिन इसका ड्रॉबैक भी है, इसका एक नकारात्मक पहलू भी है, नेगेटिव साइड भी है, और वो ये है
कि जैसे ही यह नियम लागू होगा, यह काला बाजारियों के लिए एक सुनहरा अवसर साबित होगा और जनरल टिकटों में भी काला बाजारी शुरू हो जाएगी। क्योंकि काला बाजारियों को पता है कि अच्छे ट्रेनों की संख्या कम है और अच्छे ट्रेन में जनरल बोगी की संख्या भी कम है। उसके टिकट जब लिमिट होंगे तो वो एडवांस में टिकट करवा करके उसको वो ब्लैक में बेच सकता है। जनरल टिकट को ब्लैक में बेचना इसलिए भी आसान होगा कि इसमें पैसेंजर का नाम भी नहीं लिखा होता है। जब भी कभी किसी चीज पे लिमिटेशन लगता है, जब भी किसी चीज को लिमिट किया जाता है, वहां कालाबाजारी बढ़ ही जाती है। मान लिया किसी एक ट्रेन में 4 बोगी है और उसमें 400 टिकट जनरल ही काटे जा सकते हैं। ऐसे में कोई भी कालाबाजारी विशेष मौके पे, जिस समय पर्व त्योहार का समय है और टिकट का मांग ज्यादा होता है, उस समय वो 150 टिकट यदि कटा लेते हैं और उसे बाद में ब्लैक से बेच सकते हैं, क्योंकि वो टिकट 2 दिन पहले ही एडवांस में ले लिया होता है। तो सरकार इस पे जरूर ध्यान दे कि यदि ऐसा व्यवस्था लागू होता है तो जनरल टिकट में कालाबाजारी तो बढ़ेगा ही। वैसे भी रेलवे अपने टिकट में कालाबाजारी के लिए मशहूर है और अन्य रिजर्व टिकटों में कालाबाजारी तो होता ही है। कहीं ऐसा ना हो कि जनरल टिकट में भी कालाबाजारी पूरी तरह से बढ़ जाए। इस बात को भी सरकार सोचे और इससे निपटने के लिए सरकार क्या कदम उठाती है, क्या व्यवस्था करती है, यह सरकार पे निर्भर करता है। लेकिन मैं सरकार से यही आग्रह करूंगा कि इस बात पे भी अवश्य ध्यान दें। इस अंक में यहीं तक। कैसी लगी ये जानकारी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले अंक में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।